Slam for kids, for kids. Oh, बच्चों. Slam for kids, for kids. Oh, बच्चों. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پیارے بچوں ایک بار پھر ہم آپ کے سامنے پروگرام لے کر حاضر ہیں اسلام فور کڈز پیارے بچوں ہم آپ کو اپنے پروگرام اسلام فور کڈز میں خوش آمدید کہتے ہیں ویلکم کہتے ہیں مرحبا کہتے ہیں پیارے بچوں ہمارے اس پروگرام میں ہوتے ہیں کچھ انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو سیگمنٹس پہلا سیگمنٹ ہوتا ہے ہمارا مدرسہ مدینہ آن لائن اس میں ہوتے ہیں پانچ مرحلے پہلے مرحلے کا نام توجہ کے ساتھ سننا دوسرے مرحلے کا نام توجہ کے ساتھ سمجھنا تیسرے مرحلے کا نام توجہ کے ساتھ چوتھے مرحلے کا نام توجہ کے ساتھ نانا پانچویں مرحلے کا نام توجہ کے ساتھ حضر اور تحریر کے ساتھ پڑھنا پیارے بچوں اپنا پروگرام اسٹارٹ کرنے سے پہلے آئیے سنتے ہیں درود پاک کی فضیلت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان جب تک مجھ پر درود شریف پڑھتا رہتا ہے فرشتے اس پر رحمتیں بھیجتے رہتے ہیں اب بندے کی مرضی ہے کم پڑھے یا زیادہ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیارے بچوں اپنے پہلے سیگمنٹ جانب بڑھنے سے پہلے آئیے آج کا سوال میں دیتا ہوں آج کا سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جن سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں حضرت عثمان یا حضرت بلال پیارے بچے اس کے ساتھ وقت ہوئے اپنے پہلے سیگمنٹ جانے بڑھنے کا اور سیگمنٹ کا نام ہے مدرسۃ المدینہ آن لائن اسلام فور کڈز فور کڈز اسلام فور کڈز پیارے بچوں ہم آ گئے اپنے سیگمنٹ مدرسۃ المدینہ آن لائن میں ہمارے ساتھ موجود ہیں قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں قاری صاحب الحمدللہ رب العالمین علی کل حال آپ کیسے ہیں پیارے زازان بھائی الحمدللہ رب العالمین علی کل حال جی قاری صاحب جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین ایک بار پھر حاضر ہوئے ہیں مدرسۃ المدینہ آن لائن میں جو کہ اسلام فار کڈز کا بڑا ہی پیارا سیگمنٹ ہے جس میں قرآن پاک تجوید و قرآت کے مطابق پڑھایا جاتا ہے سکھایا جاتا ہے سمجھایا جاتا ہے یہاں موجود بچے بھی اچھے انداز سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی اچھے انداز سے سیکھنے کی کوشش کریں اور کر بھی رہے ہیں جو کال کر کے ہمیں بتاتے ہیں اور سناتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جیسے کچھ قواعد بتاتے ہیں کچھ قرآن پاک کی آیتیں سنا دیتے ہیں تو جو سناتے ہیں بتاتے ہیں قواعد بتاتے ہیں تو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ سیکھ رہے ہیں تو کوشش کیا کریں جتنی زیادہ سے زیادہ کال کر کے اپنا سبق آج کا سبق سنا دیں اگر آج کا نہیں سبق سنا پا رہے پچھلے جو سبق ہو چکے ہیں وہ ایک ایک آیت کر کے بھی سنا سکتے ہیں جیسے ہماری ایک چھوٹی بچی فاطمہ اتاریہ منچین آباد سے پہلے وہ ایک ایک آیت سنانا شروع کی پہلے قاعدے بتاتی تھیں پھر ایک آیت سنائی پھر اس کے بعد جو ہے دعائیں بھی سنانا شروع کر دی تو اسی طرح پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین ہم آگے بڑھیں گے جب تک ہم سنائیں گے تو آگے بڑھیں گے کیونکہ پھر ہماری غلطیاں ہوں گی تو وہ درست ہونا شروع ہو جائیں گی اور پھر ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنا ہے اور اسی طرح آگے بڑھنا ہے تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین مدرسۃ المدینہ آن لائن اسٹارٹ ہوا ہے جلدی جلدی قریب قریب آ جائیے اور قرآن پاک اچھے انداز سے سیکھنے کے لیے تیار ہو جائیے کیونکہ قرآن پاک کی آج سورۃ الواقعہ 27ویں پارے میں سورۃ الواقعہ اور اس کی آیت نمبر کون سی پڑھیں گے کون بتائیں گے 50 اور 51 ہمارے دانیہ 50 اور 51 آپ کا مائک چل رہا ہے جی صحیح چل رہا ہے دیکھیں جی چلے اب بتائیں کون سی ہے 50 اور 51 51 اچھا اس کو 50 اور 51 تو انگلش میں کہا اردو میں کیا کہتے ہیں 50 پتا ہے 51 نہیں پتا 50 50 50 کو کیا کہتے ہیں 50 جی اور 51 کو کیا کہتے ہیں یہ نہیں پتا یہ نہیں پتا اچھا 50 کا پتا ہے آپ کو
माशाल्लाह आपको 40 तक उर्दू में गिनतियाँ थी, अब 50 का भी पता चल गया, 50 को 50 कहते हैं। तो छोटे बच्चों में से कोई और बताना चाहता है? बड़े बच्चों को तो याद है। जुनैद शाह साहब बताएं क्या है? इंग्लिश में। उर्दू में? उर्दू में नहीं आता, चलो इंग्लिश में बताएं। 50, 51। और उर्दू में? 50। और 50 और हमारे हसन भाई बताना चाह रहे हैं, हमारे क्या नाम है, उबैद भाई बताइए। 51। क्या दोबारा जोर से बोलिए। 51। और जोर से बोले ना। 51। ये आवाज आई, 51। 50 को कहते हैं 50, 51 को कहते हैं 51। क्या कहते हैं दानियाल भाई? 51। उर्दू में याद हो गया 51 जी। क्या कहते हैं? 51। अच्छा कल हमने कौन सी आयत पढ़ी थी, कौन सी आयत पढ़ी थी? 48 और 49। तो ये उर्दू में क्या हुआ बताए ना, याद भूल गए, कल बताया था हमारे फिदाउर रहमान भाई, बताना चाह रहे, चल बता दें आप। 48 और 49। थोड़ा मुश्किल लगता है ना उर्दू में, 48 49, वो याद हो गया, 48 49 ये भी याद हो जाना चाहिए, कोशिश करेंगे तो। मन जद्दा जो कोशिश करता है वो चल के नाजीना सूरतुल वाकिया की आयत नंबर 50 और 51, 50 और 51। पहले तवज्जो के साथ होता है सुनना, फिर तवज्जो के साथ होता है समझना, फिर तवज्जो के साथ होता है पढ़ना, फिर तवज्जो के साथ होता है सुनाना, और फिर तवज्जो के साथ होता है हदर और तर्तील के साथ पढ़ना। तो यहाँ मौजूद बच्चे अच्छे अंदाज से कोशिश कर ले, आप भी कोशिश कीजिए और इन दो आयतों को अच्छे अंदाज से पहले सुनिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها वक्त हुआ अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, मगर उससे पहले आइए आज का सवाल मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। आज का सवाल है, वो कौन से सहाबी हैं जिनसे फरिश्ते भी हया करते हैं, हजरत उस्मान या हजरत बिलाल? प्यारे बच्चों वक्त हुआ अपने अगले मरहले जानिब बढ़ने का, मरहले का नाम है तवज्जो के साथ जी कर साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने तवज्जो के साथ सुना, अब इन दो आयतों को हम कोशिश करते हैं तवज्जो के साथ समझ जाएं, और समझने के लिए फिर आपको हमारे साथ रहना होगा, तवज्जो रखनी होगी, तवज्जो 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 के बगैर तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि तवज्जो नहीं होगी तो फिर मैं कहूँगा काफ का मखरज क्या है, आप बता रहे होंगे काफ का मखरज क्या है, ऐसा होगा ना कुछ का कुछ, तो बा का मखरज, होठों का तर हिस्सा, आप कहेंगे होठों का खुश्क हिस्सा, जब तवज्जो होगी तो आप सही बताएंगे, तवज्जो नहीं होगी तो फिर गलती हो सकती है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इन दो आयतों को पढ़ते भी हैं और समझते भी हैं, मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा, कुरान पाक जब पढ़ना है उससे पहले तआव्वुज़ और तस्मिया भी पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم। अच्छा हारिस भाई के पास माइक जाता है तो आवाज़ कम हो जाती है, हारिस भाई दानियाल भाई कैसे ज़ोर से पढ़ते हैं, तो हारिस भाई की भी आवाज़ कैसी होनी चाहिए, ऐसे بسم الله الرحمن الرحيم, दानियाल भाई जगा देते हैं, हारिस भाई सुला देते हैं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ये हारिस भाई को भी सबको जगा देना चाहिए, ऐसे ही है तो आवाज़ कैसी होनी चाहिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माशाअल्लाह।
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ماشاء الله جی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اس آیت کا پہلا حرف ہے لام لام ہے نا لام کہاں سے ادا ہوتا ہے تانیال بھائی کو تو مخرج یہ صحیح کا یاد ہو چکا ہے اب فدا الرحمن بھائی بھی آ چکے ہیں مقابلے میں اور حسن بھائی بھی آ چکے ہیں اور سید جنید شاہ صاحب بھی آ چکے ہیں مقابلے میں سید جنید شاہ صاحب آپ کو یاد ہے پکا سنا دیں آپ زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے اور آپ کا جواب بالکل غلط ہو گیا ہے تھوڑا جلد بازی کی تھوڑا ذہن لگائیں چلیں یہ جواب پوچھتے ہیں ہم فدا الرحمن بھائی آپ سے پوچھتے ہیں زبان کا کنارہ اور دوائی سے سنایا تک کہ دانتوں کے مسوڑوں سے دانتوں کے ہی مسوڑے ہوتے ہیں مسوڑے دانتوں مسوڑوں سے مسوڑوں سے ماشاء اللہ جی ہاں کیا کہا ہمارے فدا الرحمن بھائی نے زبان کا کنارہ اور دوائک سے سنایا تک کے مسوڑے اور دوائک سے سنایا تک کے مسوڑے یا دوائک سے سنایا تک کے مسوڑے دونوں صحیح ہیں کیونکہ ایک طرف بھی لگتا ہے دونوں طرف بھی لگتے ہیں تو دونوں صحیح ہیں ماشاء اللہ اور لام کا مخرج ادا ہو جاتا ہے لام کیسے لام پڑھیں لام اور صحیح مخرج ادا ہوتا ہے جب وہ حرف ساکن کرتے ہیں اس سے پہلے ہمزہ مفتوحہ کا اضافہ کریں ال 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 اب زبان جہاں لگی آخر میں ال یہ اس کا مخرج ہو گیا جیسے ہم با پڑھیں اب تو با میں ہمارے دونوں ہونٹوں کا تر حصہ ملا اب اور اسی طرح ام دونوں ہونٹوں کا خشک حصہ ملا میم ادا ہو گیا تو اسی طرح حرف ادا ہوتے ہیں اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین لام کا مخرج بتا چکے ہیں ہمارے فدا الرحمن بھائی آگے بڑھتے ہیں میم کا مخرج اور یہ تو ایزی ابھی ابھی بتایا سب مل کر بولیں دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے تر سے یا خشک سے خشک سے سوچ لیں جی اور آپ سب کا جواب بالکل درست ہے خشک حصے سے میم ادا ہوتا ہے اور تر حصے سے با صرف ایک کی آواز با کہاں سے ادا ہوتا ہے تر حصے سے کون سے کہاں کے تر حصے دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے اور دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ماشاء اللہ آپ کا جواب بالکل درست ہے اچھا یہ جیم آ گیا ہے اور جیم کی ادائیگی بتانی ہے اور جیم ہے یا ساکن اور ادائیگی بھی مخرج بھی بتائیں اور اس میں کیا ہوگا ہمارے سعود بھائی کا ہاتھ بڑا اونچا جا رہا ہے اونچا ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیکھیں جن بچوں کو یاد ہوتا ہے نا پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین وہ اچھا ہو سکتا ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہو اور آپ بھی کہہ رہے ہو کہ میں بتانا چاہ رہا ہوں مگر آپ ایسے تو نہیں بتا سکتے اب وہاں سے آواز تو ہمارے پاس نہیں آئے گی ہاں ایک ذریعہ ہے آواز آ سکتی ہے آپ جلدی سے کال ملائیے اور آپ کی آواز آ جائے گی اب بتا دیجیے جیم کا مخرج قاری صاحب یہ ہے اور اس میں یہ ہوگا کیا ہوگا اب وہ یہاں بتانے جا رہے ہیں آپ بھی بتا سکتے ہیں سعود بھائی بتانے جا رہے ہیں جیم کا مخرج اور جیم میں کیا ہوگا سعود بھائی یہ بھی بتائیے مدنی چینل کے ناظرین زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہوتا ہے زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہوتا ہے جی بالکل آپ نے جواب درست دے دیا ہے ماشاء اللہ اچھا یہ بتائیے کہ یہ کتنے حروف ہیں جو زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے نکلتے ہیں کون کون سے جیم شین یا آپ کا جواب درست ہوا ماشاء اللہ جیم میں کئی کلا ہوگا جی ہاں ہم یہی پوچھنے چاہ رہے تھے کہ مدنی چینل کے ناظرین سوچ رہے ہوں گے جیم میں کیا ہوگا کیا ہوگا بھائی جیم میں کیا ہوگا پیارے بچوں جیم میں کلکلا ہوگا کیونکہ جیم اس وقت ہے ساکن اور جب ساکن ہوتا ہے تو کلکلا خوب ظاہر خوب ظاہر ہوتا ہے اچھا خوب زور خوب ظاہر ہوتا ہے لوڈ کرا تھا کیا کلکلا کی معنی کیا ہے صحیح جنید شاہ صاحب بتائیں گے چلے بتا دیجیے پہلے آپ سے غلط ہوئی ہے جنبش اور حرکت کیا جنبش اور حرکت ہوتی ہے جنبش اور حرکت کیا ہوتی ہے یعنی آواز یعنی آواز منہ میں پھیل جانا منہ میں پھیلتی ہے یعنی آواز لوٹ کر آتی ہے سعود بھائی آپ کی مدد کر رہے ہیں سعود بھائی مدد کی ہے نا تھوڑی تھوڑی کی ہے پوری پوری کی ہے تھوڑی مدد کی ہے پوری کی ہے تھوڑی کی ہے یعنی کیا بتایا آپ نے
लौट कर आती है? लौट कर। तो पूरी तो पूरा ही बता दिया आपने, तो पूरी मदद हो गई। चले आप अपने साथी की मदद तो कर सकते हैं ना, अपने साथियों की मदद करनी चाहिए, तो अच्छी बात है। माशाल्लाह, सैयद जुनैद शाह साहब ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। जुम्बिश या हरकत का माना है लौट कर आना। कलकला की माना क्या है? जुम्बिश या हरकत होना। ये जुम्बिश और हरकत किसको कहते हैं? आवाज़ लौट कर आती है। अच्छा, गेंद जो होती है, गेंद गेंद होती है ना, जैसे गेंद, तो गेंद को दीवार पे मारते कड़क करके, तो जाके आवाज़ आती है कड़क, वापस भी आती है, और एक आवाज़ आती है क्या, टक, आवाज़ आती है ना, जोर जोर से हल्की से भी मारेंगे आवाज़ तो आएगी, और फिर गेंद जो है वहाँ चिपक नहीं जाती, वापस लौट कर आ जाती है। जी हाँ, इसी तरह उर्फ़ कलकला में भी आवाज़ लौट कर आती है। कैसे? लमज, कैसे? लमज, लमज। इसी तरह हम उर्फ़ कलकला पढ़ते हैं अको, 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 अब, अब, अज, अज, अको, अको, अद, अद। देखिए आवाज़ क्या हुई, लौट कर आई। उर्फ़ कलकला कितने हैं? पांच। कौन कौन से? और इनका मजमुआ है कुतुबु जद्दिन, काफ, पा, बा, जीम, दाल। कितने हो गए? पांच हो गए ना। जब पांच, ऐसे ऐसे बताएं, पांच या पांच, कैसे ऐसे बताना चाहिए, ऐसे बताएं, नहीं ऐसे नहीं सऊद भाई, ऐसे नहीं। अच्छा, बाद बच्चे ऐसे बताते, पांच ऐसे नहीं करना चाहिए, कैसे करें आप, ऐसे बताएं, पांच कहें या ऐसे कहें, पांच सही है, सही है, पांच या पांच सही है, ठीक है, आइंदा ऐसा ख्याल रखेंगे इस चीज़ का। माशाल्लाह, जी हाँ, उर्फ़ कलकला पांच है और इनका मजमुआ है कुतुबुजद्दीन। जब उर्फ़ कलकला आते हैं तो आवाज़ लौटती है। अच्छा, जीम के अंदर बाज़ बच्चे, अभी जैसे सैयद जुनैद शाह साहब की आवाज़ आई, अज, च, क्या आवाज़, च, चे की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। क्यों नहीं आनी चाहिए दानियाल भाई, ये भी तो बताइए। क्योंकि वो उर्फ़ कलकला में से नहीं है। क्या, चे? वो गलत हो जाएगा। क्या और सही जवाब इसका है? सही आपने कहा, गलत तो हो जाएगा। चले सऊद भाई, आप बताइए। ये फिर उर्दू की आवाज में ऐसे आ जाएगा। माशाल्लाह, ये उर्दू की आवाज में है, चे अरबी में चे नहीं है। चाचा उर्दू में होता है, अरबी में चाचा नहीं होता, नहीं होता, चे होता ही नहीं है, सही है। तो चे पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे? पढ़ेंगे नहीं, नहीं पढ़ेंगे। चे, प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अरबी में चे नहीं होता, उर्दू में चे होता है, इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। अच्छा, बाद बच्चे करते हैं लमज मून, यानी जीम और चे को मिला देते हैं, जीम और चे को मिला देते हैं, तो पढ़ना क्या है, लमज मून, लमज मून। देखिए कलकला भी अदा हो गया, चे से भी बच गए, और जीम भी सही अदा हो गया है, माशाल्लाह। और वाव साकिन से पहले आ गया है पेश, क्या बन गया? सब वाव मद्दा, वाव लीन या वाव मद्दा, वाव मद्दा, सोच लें जी। और जवाब बिल्कुल दुरुस्त होने जा रहा है, हो गया है, हो गया है, हो गया है, पक्का जी। अच्छा, आइन का मखरज कौन बताएंगे? आइन का मखरज बताने जा रहे हैं सब मिलकर, बोले हलक के दरमियान वाले हिस्से से या हलक के नीचे वाले हिस्से से? दरमियान। पक्का? सोच ले, सोच के जवाब देना है जी, जी। अच्छा, हलक के नीचे वाले हिस्से से कौन सा अल्फ़ा था? हमज़ा, हा। हमज़ा और हा, माशाल्लाह। और हलक के दरमियान वाले हिस्से से कौन से हरूफ़ अदा होते हैं? ऐन, हा। ऐन और हा, माशाल्लाह। और हलक के ऊपर वाले हिस्से से? अच्छा सैयद जुनैद साहब, गैन और खौ, होंट गोल हुए, गोल होंगे, गैन खो, थोड़े से, थोड़े से खो, भाई मोटा हर्फ है ना, खो हो जाएगा, क्या हो जाएंगे, मजहूल, मजहूल हो जाएगा, मजहूल तो नहीं होगा। अच्छा, इजाफी एक हर्फ पैदा हो जाएगा, क्या हो जाएगा? अब जैसे खा पड़ा, अब खा के अंदर वाव तो नहीं है ना, अब हम कर गए खो, तो ऐसे लगेगा जैसे इसमें वाव भी पैदा हो गया, वाव भी डाल दिया, तो वाव तो नहीं है, तो हमने पढ़ना है गैन और खा, पढ़िए गैन और खा, तवज्जो रखनी है मेरी तरफ, गैन और खा, सैयद जुनैद शाह साहब, गैन और खा, गैन और खा। ये
माशाल्लाह। और प्यारे बच्चों और मंदी चैनल के नाज़रीन, वाव की अदाई कहाँ से होती है? सैयद हारिस भाई, माइक में की गुलाई से। ऑटो की गुलाई से पक्का सोच ले जी। सोचने का मौका दे रहे हैं आपको जी। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है माशाल्लाह। और नून का मखरज कौन बताए? थोड़ा मुश्किल सही। जुनेद शाह साहब सोच लें, पहले भी आपसे गलती हो चुकी है, बता दीजिए मखरज। जबान का किनारा और अनियाब से सनाए तक के मसूड़ों से दर्द। जबान का किनारा और अनियाब से सनाए तक के मसूड़े, बिल्कुल जवाब आपने दुरुस्त दे दिया है प्यारे बच्चे। नहीं सऊद शाह, सऊद भाई कुछ कह रहे हैं? सऊद भाई बताइए, सोच ले, हो सकता है गलती हो गई हो। ऐसा है गलती हुई है? नहीं नहीं नहीं, सोच ले। मुझे अभी याद आया था जब इन्होंने बताया था तो। फिर याद आ गया आपको जी? के पहले क्या, क्या पहले क्या सोच रहे थे? पहले कोई और चीज बताना चाह रहे थे? क्या बताना चाह रहे? चलिए वो बताएं। नहीं महाराज जी सोच रहा था। अच्छा मखरज को सोच रहे थे, माशाल्लाह सोचना चाहिए, सोचेंगे तो फिर याद आ जाएगा। और याद आ जाएगा सही बताएं, कोशिश करें। गलती हो जाती है, गलती होती है ठीक है ना, मगर कोशिश करनी है कि आप दुरुस्त जवाब दें ठीक है। ठीक है प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं। ये है अलिफ या हमजा? लबैक। कौन बताएगा? लबैक लबैक माशाल्लाह लबैक। अरे सबको याद है, बताइए अलिफ या हमजा? हमजा। सबको याद हो चुका है भाई, ये अलिफ नहीं है। अच्छा ये लग तो अलिफ ला है, दिखने में कोई भी देखेगा मंदी चैनल के नाज़रीन, आप क्या समझ रहे हैं? आपको क्या नजर आ रहे हैं? अलिफ नजर आ रहे हैं ना, क्या हमजा नजर आ रहे हैं? अलिफ है ना जी, क्या कह रहे हैं? लबैक। कोई बताना चाह रहे हैं? लबैक। चले हम पूछते हैं सैयद हारिस, ऊपर से नीचे आ गए हाथ, क्या हुआ जहन में नहीं आ रहा? चले सऊद भाई आप बता दिए। क्योंकि इसके नीचे जहर है। क्योंकि इसके नीचे जहर है तो क्या हो गया? हमजा बन गया। जबर जहर पेश आ जाए तो हमजा बन जाते जी। और दो जबर दो जहर दो पेश आ जाए या खड़ी हरकत की खड़ी हरकत आ जाए तो फिर हमजा ही बन जाएगा। और अगर जज़्म आ जाए तो? सब फिर भी हमजा। तो भी हमजा बनेगा जी। दानियल भाई बताइए, आप कुछ और बताना चाह रहे थे? सोच लें, हो सकता है गलत बता रहे हो। सही है, जाने दें, पक्का दुरुस्त? और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है हमारे सऊद भाई ने, बिल्कुल इसकी सही वजाहत की है प्यारे बच्चों और मंदी चैनल के नाज़रीन। और लाम पर खड़ा जबर है, खड़ी हरकात को कितना खींच कर पढ़ते हैं? एक अलिफ यानी दो हरकात की मकदार खींच कर अदा करते हैं। और आप लोगों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त हुआ है माशाल्लाह। और या साकिन से पहले आगे एक जेर, क्या हो गया? या मद्दा को कितना खींचते हैं? एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। मगर अभी आपने बताया खड़ी हरकात को एक अलिफ यानी दो हरकात की मकदार खींचते हैं, अब आपने कहा या मद्दा को भी। ये कुछ थोड़ा सा कुछ समझाना, समझाए ना आप लोग। दानियल भाई समझाइए। खड़ी हरकात हर्फ मद्दा के कायम मकाम होती है। तो क्या करना है फिर? तो दोनों को एक एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। माशाल्लाह, खड़ी हरकात हर्फ मद्दा ही के कायम मकाम होती है, इसलिए खड़ी हरकात को भी एक अलिफ खींचते हैं और हर्फ मद्दा को भी एक अलिफ खींचते हैं माशाल्लाह। और काफ का मखरज बताने जा रहे हैं कौन? लबैक। ये पूछते हैं सैयद हारिस, आप हाथ ऊपर नीचे, क्या पूछे आपसे? नहीं पूछे बताएं। लबैक। याद आ रहा है नहीं आ रहा? कच्चा कच्चा याद आ रहा है। लबैक। आधा पर आधा जवाब। चले सोच ले। चले हम पूछते हैं सैयद जुनेद शाह साहब से। जबान की जड़ और तालू के नरम हिस्से। सोच ले, जबान की जड़ और तालू का नरम हिस्सा, काफ का मखरज बता रहे हैं, सोच ले। अच्छा काफ का मखरज क्या है? आप हमारे सऊद भाई बताएंगे। सऊद भाई बताइए। जुबान की जड़ और तालू के सख्त हिस्से से। सख्त हिस्से से जी। और जुबान की जड़ और तालू का नरम हिस्सा काफ का। काफ। होंठ गोल करके काफ। काफ। सही जुनेद शाह साहब, आपके होंठ गोल हो जाते हैं। काफ। काफ। काफ या काफ? काफ।
बगैर होंठ गोल किए पुर करके कौफ ऑफ। ये माशाल्लाह अदा कर लिया। और काफ अदा होता है जबान की जड़ और तालू का सख्त हिस्सा, जबान की जड़ और तालू के नर्म हिस्से से कौफ अदा होता है। और सऊद भाई का भी जवाब दुरुस्त है, सैयद जुनेद शाह साहब का भी जवाब दुरुस्त है। और इनको कहते हैं दोनों हरूफ को क्या कहते हैं मिलकर बोले? हरूफ लहविया कहते हैं। माशाल्लाह अलिफ से पहले जबर आ जाए मद्दा होता है और खड़ी हरकात को के कायम मकाम ही होते हैं। हरूफ मद्दा कायम मकाम होते हैं? नहीं जी, खड़ी हरकात के कायम मकाम हरूफ मद्दा तो होते हैं या हरूफ मद्दा के कायम मकाम खड़ी हरकात होती है? हरूफ मद्दा के कायम मकाम खड़ी हरकात होती है। जी हाँ, खड़ी हरकात हरूफ मद्दा ही के कायम मकाम होती हैं, ये कहना है। अच्छा, हरकात को कैसे पढ़ते हैं? ये तो अलिफ मद्दा हो गया और ये ता के नीचे ज़ेर है, ये हरकत है, हरकत को कैसे पढ़ेंगे? लबैक। मिलकर बोलें। बगैर कीजिए, बगैर झटका दिए मालूफ पढ़ते हैं। इतना इजी है ये तो, सबको याद है, बच्चे बच्चे को याद है। छोटा सा कायदा है, जब भी हरकत को अदा करते हैं बच्चे कहते हैं हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं। अच्छा, मारूफ क्या होता है कौन बताएगा? लबैक ये बताए, मारूफ किसे कहते हैं? चले ये हम पूछ लेते हैं, हसन भाई से पूछ लें। मारूफ पक्का? आरूफ भाई हसन भाई बताइए कि मारूफ क्या है और मजहूल क्या है? मारूफ जो उसमें बोले जाते हैं जुमले, मजहूल जो नापसंदीदा जुमले होते हैं। नहीं, आपकी तारीफ सही नहीं हुई। मारूफ और मजहूल का फ़र्क दानियाल भाई बताना चाह रहे हैं, सोच लें, बताइए। मारूफ सही होता है और मजहूल गलत होता है। ये तो है, मगर इसकी और डेफिनेशन सही तो है। अच्छा प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाते मारूफ कहते हैं जी, जैसे अत है ये मारूफ हो गया और जैसे अत आत है वो मजहूल हो गया। अगर आप हरकात में कोई मिसाल दें या हुर्फ़े लीन में मिसाल दें, अब जैसे मैं पढ़ूँ इला मीकाते ते, इला मीकाते, इला मीकाती, ती हो गया मारूफ और ते हो गया मजहूल। अरबी तरीके के मुताबिक पढ़ना मारूफ कहलाता है, अरबी तरीके के खिलाफ पढ़ना मजहूल कहलाता है। पता चल गया प्यारे बच्चों? जी। क्या कहते हैं मारूफ किसको कहते हैं? मारूफ जैसे अरबी तरीके के मुताबिक पढ़ना मारूफ है और अरबी तरीके के खिलाफ पढ़ना मजहूल है। अब जैसे हम पढ़ें इसको इला मीकाते तो क्या हो जाएगा? मजहूल। इला मीकाती मारूफ। अच्छा, इसी तरह यौ मिम मालूम को यौ, यौ मिम मालूम, यौ मारूफ, यौ मजहूल। ये चीज समझने की है। आगे बढ़ते हैं, वाव साकिन से पहले आ गए जबर, क्या हो गया? वाव मद्दा नहीं है सऊद भाई, गलत। वाउलीन। अच्छा एक मिनट, आहिस्ता हम सऊद भाई से पूछते हैं। सऊद भाई क्या वाव मद्दा है? वाउलीन। वाउलीन। तो आपने पहले वाव मद्दा कह दिया था, सोच लें वाव मद्दा हो सकता है। वाव सांग से पहले वाव सांग से पहले पेश आए तो क्या होता है? वाउलीन। वाव सांग से पहले पेश आए तो वाव मद्दा, वाव सांग से पहले जबर आए तो या वाउलीन, और या सांग से पहले जेर आ जाए तो या मद्दा, और या साकिन से पहले जबर आ जाए तो यालीन। ये माशाल्लाह, थोड़ा सा कंप्यूटर आगे पीछे हो गया है ना, कैसे लग रहा है ना थोड़ा सा? तो कोशिश करनी है अच्छी तरह दोबारा याद करना है अच्छी तरह। माशाल्लाह सऊद भाई बहुत एक्टिव हैं, मगर कभी कभी थोड़ा सा हो जाता है आगे पीछे, हो जाती है गलती। ठीक है, तो कोशिश करना अच्छी तरह तरीके से याद रखना है, गलती नहीं करनी। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ कायदा कौन सा लगेगा देखिए। यहाँ तनवीन है, उसके बाद आ गया मीम। ये कायदा पूछते हैं हम भाई सफ़ान भाई, अफ़ान भाई से। अफ़ान भाई बताइए। इदगाम। अफ़ान भाई सोच रहे, दोबारा बताइए। इदगाम माल गुन्ना। इदगाम माल गुन्ना या बिला गुन्ना? माल गुन्ना। अच्छा, माल गुन्ना किसे कहते हैं, बिला गुन्ना किसे कहते हैं? भाई रा और लाम में गुन्ना नहीं करेंगे, बाकी चार हरूफ में गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। जी, गुन्ने के साथ पढ़ने को गुन्ना, गुन्ने वाला कहते हैं। इदगाम माल गुन्ना कहते हैं, मा माना साथ है ना, गुन्ने के साथ, और बिला गुन्ना बगैर गुन्ने के। ठीक है ना, माशाल्लाह। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है, माशाल्लाह। अफ़ान भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। आगे बढ़ते हैं मालूम में, आखिर में जब वफ़ करेंगे तो कौन सा कायदा लगता है?
मालूम। सोच के जवाब देना है। फिदाउर रहमान भाई भी सोच रहे हैं कि मैं जवाब दूं। चले फिदाउर रहमान भाई से पूछ लेते हैं, बड़े बच्चों में से। भूल गए? सवाल ये है कि मालूम पे वफ करेंगे तो कौन सा कायदा है? मद्दे आरिस। सोच लें जी। एक मरतबा फिर सोचने का मौका जी। मद्दे आरिस। चले दूसरी मरतबा सोचने का मौका। सोच लिया। सोच लिया जी। गलती हो सकती है? नहीं। मद्दे लीन आरिस नहीं है? नहीं। मद्दे मद्दे मुत्तसिल नहीं है? नहीं। मुनफसिल भी नहीं है? नहीं। मद्दे आरिस है जी। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा मद्दे आरिस क्यों है प्यारे बच्चे, ये बताइए। कौन बताएगा? ये हम पूछते हैं हसन भाई से। हसन भाई आप बताइए। हुर्फ़े मद्दा के बाद आरज़ी सुकून हो यानी वफ़ की वजह से कोई हर्फ साकिन हो जाए तो मद्दे आरिस होता है। यहाँ पर कौन सा हर्फ साकिन हो रहा है? मीम साकिन हो गया वफ़ की सूरत में। वफ़ की सूरत मीम को साकिन करते हैं। कैसे पढ़ते हैं? यौमी मालूम। साकिन कर दिया। और अगर साकिन ना हो तो फिर कैसे पढ़ेंगे? मालूमिन। मालूमिन, माशाल्लाह। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब हम इसको मालूमिन पढ़ते हैं तो ये हमने वफ़ नहीं किया, और मालूम पढ़ते हैं तो वफ़ कर दिया, मीम को साकिन करके पढ़ा, और उर्फ़े मद्दा के बाद आरज़ी सुकून आ जाए तो वहाँ मद्दे आरिज़ हो जाता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है, माशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं। ثم إنكم أيها الضالون المكذبون ثم إنكم أيها الضالون المكذبون ما شاء الله حارث بھائی نے حارث بھائی کی آواز آ رہی تھی مجھے بہت اچھے انداز سے پڑھا ما شاء الله یاد کر کے آئے آپ प्रैक्टिस करके आए पढ़ के आए कोशिश की नहीं पढ़ा नहीं पढ़ा यहीं पढ़ रहे हैं साथ साथ पढ़ रहे हैं माशाल्लाह मगर कोशिश करनी है कि पहले भी पढ़ के आए पहले पढ़ के आएंगे तो क्या होगा आप और अच्छे अंदाज से पढ़ेंगे और अच्छे अंदाज से जब पढ़ेंगे तो गलती आपसे कम से कम होगी ठीक है तो आगे बढ़ते हैं सा का मखरज बताने जा रहे हैं दानियाल में बताइए जबान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से जबान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से सा अदा होता है इसके साथ दूसरे दो हरूफ कौन से हैं प्यारे बच्चे सा ज़ाल और ज़ा सा ज़ाल वा और आपका जवाब दुरुस्त हुआ माशाल्लाह अच्छा इनको क्या कहते हैं जुनेश शाह साहब सा ज़ाल वा को या सऊद भाई बताएंगे कौन बताएंगे सऊद भाई सोच रहे अच्छा सा उसमें आता है हरूफ है सा उसमें आता है जी जो माशाल्लाह याद आ गया है सऊद भाई बताइए हुरूफ़े लिसविया माशाल्लाह इशारा ही काफ़ी है सऊद भाई को इशारा मिला और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है आगे बढ़ते मीम पर है तशदीद और जब मीम पर तशदीद आए क्या होता है क्या बात क्या होता है कौन बताएंगे दानियाल भाई हारिस भाई बताएंगे बता दिया हारिस भाई कोशिश करें मीम पर तशदीद आ जाए तो लबैक वाव मद्दा अरे गलत लबैक गई प्यारे बच्चे लबैक जी जुनेश शाह साहब बता दिए गुन्ना होता है गुन्ना होता है क्या होता है इसको क्या कहते हैं क्या कहते हैं इसको मीम मुशद्दद क्या कहते हैं मीम मुशद्दद और मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है एक अलिफ का गुन्ना होता है प्यारे बच्चे गलती हो गई है सैयद हारिस फिर अच्छी तरह याद करना है आगे बढ़ते हैं हमजा है ये अलिफ नहीं है प्यारे बच्चों याद हो गया है इसको खूब वाजे करना है और यहाँ क्या है नून पे क्या है तशदीद इसमें क्या है सऊद भाई आपको याद है दानियाल भाई बता दिया क्या है नून मुशद्दद में क्या होता है एक अलिफ का गुन्ना और आपका जवाब बिल्कुल क्या दुरुस्त है सोच ले सऊद भाई जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है माशाल्लाह काफ का मखरज बताने जा रहे हैं सब मिलकर बोले जबान की जोर और तालू के सख्त हिस्से से जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है प्यारे बच्चों और मीम साकिन के कायदों में से कायदा ये कौन बताएगा अच्छा पहले ये भी बता ना मीम साकिन के कितने कायदे हैं ये बताएंगे हमारे अफान अफान भाई बताइए अफान भाई बताने जा रहे हैं तीन कायदे अफान भाई बताइए इजहार शफवी इदगाम शफवी इख्फाए शफवी इदगाम शफवी इख्फाए शफवी और इजहार शफवी अच्छा ये कौन सा कायदा है इजहार शफवी सोच लें
पक्का? फिदाउर रहमान भाई आप क्या कहते हैं, इनका जवाब दुरुस्त है? जी दुरुस्त है। बताइए, जोर से बोलिए कि अफ़ान भाई का जवाब, अफ़ान भाई का जवाब दुरुस्त है। दुरुस्त है, बिल्कुल दुरुस्त है, बिल्कुल दुरुस्त है, बिल्कुल दुरुस्त है। दुरुस्त भी वही होता है माशाल्लाह, और बिल्कुल दुरुस्त तो मोहर हो गई, बिल्कुल पक्का दुरुस्त है, इजहार शफी हो रहा है माशाल्लाह। और अय्युहद्दालून में हमजा है, ये अलिफ नहीं है, हमजा है। और प्यारे बच्चों यहाँ अय्यू, बाज़ बच्चे पढ़ते हैं अय्यू, क्या पढ़ते हैं? अय्यू, अय्यू ऐसे पढ़ते हैं ना, बड़े भी पढ़ देते हैं, अय्यू नहीं पढ़ना, अय्यू, ठीक है। और यहाँ मुशद्दद रखना है, हा को मिलाएंगे दौत से। और अच्छा, दौत का मखरज कौन बताने जा रहे हैं? दौत का मखरज बड़ा मुश्किल मखरज है, इसको, इस हर्फ को क्या कहते हैं ये भी बताइए, मखरज भी बताइए। और दानियाल भाई का हाथ ऊपर से नीचे आ गया। अच्छा, मखरज बताएं। जबान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़ से। और इस हर्फ को क्या कहते हैं सऊद भाई, बताइए हर्फ को क्या कहते हैं? सऊद भाई हाथ खड़ा करके नीचे आ गया, जहन में नहीं आ रहा। चले फिदाउर रहमान भाई आप बताइए। हर्फ हाफिया, हर्फ हाफिया, सोच लें फिदाउर रहमान भाई। जी सोच लिया। सोच लिया जी। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है माशाल्लाह। अच्छा ये बताइए, मद कौन सी है? ये मद इसको याद है, सईद जुनेश शाह साहब को भी याद है, सऊद भाई को भी याद है। टीम ए के दोनों हाथ खड़े हैं, टीम बी के छोटे बच्चों में से दोनों हाथ नीचे है। ये टीम बी वालों को नहीं आ रहा, ये मत टीम ए वालों को आ रही है। सोच लें टीम ए, और टीम बड़े में, बड़े बच्चों में से टीम ए से फिदाउर रहमान भाई, और बी में से दोनों हाथ ऊपर माशाल्लाह। चले हम पूछते हैं सऊद भाई से, सऊद भाई बताइए। मद लाजिम, मद लाजिम, सोच लें जी। एक मरता सोचने का मौका दे रहे हैं आपको। जी सोच लिया। अच्छा मद्दे लाजिम आपको कैसे पता, ये मद्दे लाजिम है भाई? हमने तो मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे आरिज, मद्दे लीनारिज लाजिम भी पढ़ाई है, मगर लाजिम तो बड़ी कम कम आती है। आपको कैसे याद है कि मद्दे लाजिम है? मद्दे मुत्तसिल तो नहीं है, देख लो गौर से, बड़ी मद है ये भी, मद्दे लाजिम है जी। अच्छा क्यों है आप बताएं ना इसकी डेफिनेशन, ये नहीं बता पाएंगे। रूफ़े मद्दा के बाद सुकून है, असली जज़्म या तशदीद हो तो मद्दे लाजिम होगा। माशा अल्लाह, आपने सही जवाब दिया है और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है माशा अल्लाह। उर्फ़े मद्दा के बाद या उर्फ़े लीन के बाद सुकून असली आ जाए जज़्म या तशदीद की सूरत में, तो प्यारे बच्चों वहाँ मद्दे लाजिम होती है। अब ये भी मद्दे लाजिम है, देखें उर्फ़े मद्दा, उसके बाद लाम पर क्या है? दाम पर तशदीद है, और हर तशदीद वाले हर्फ के अंदर एक होता है साकिन, क्या होता है? साकिन। क्योंकि ये बहस होती है क्या, या तो सुकून आर्जी होता है या सुकून असली होता है, और असली क्या है वो यही होता है कि हर मुशद्दद हर्फ के अंदर एक साकिन छुपा हुआ होता है, वो सुकून असली होता है। और जब हम आर्जी तौर पर कहीं पर वफ़ करते हैं किसी भी कलमे को, और जब वहाँ ज़बर ज़ेर पेश को साकिन कर दें, तो यह आर्जी साकिन कहलाता है और एक असली होता है। तो यहाँ तो असली मौजूद ही मौजूद है, ये साकिन नहीं होता, यहाँ मौजूद रहता ही है, यह आर्जी साकिन नहीं होता बल्कि ये इसमें मौजूद होता है, तो इसलिए मद्दे लाजिम होता है माशाल्लाह। और आपका जवाब दुरुस्त है, कितना खींच कर पढ़ते हैं? तीन अलिफ यानी हरकात के मकदर, छह हरकात या आठ हरकात या दस हरकात, छह, तीन अलिफ यानी छह हरकात, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है प्यारे बच्चे माशाल्लाह। और आगे बढ़ते हैं, वाव साकिन से पहले पेश आ गया है, क्या हो गया? नून को लाम से मिलाना है, थोड़ा सा हिलाना है, नहीं थोड़ा सा हिलाना नहीं है, नहीं सोच लो प्यारे बच्चों जी, नहीं थोड़ा सा, थोड़ा हल्का सा, हल्का सा भी नहीं। देखें अय्युहद्दालून नल मुकद्दिबून नल, हल्का सा नहीं, नहीं हल्का सा भी नहीं,
देखिए प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, यहाँ मौजूद बच्चों ने अच्छी तरह याद कर लिया है कि कोई भी साकिन हर्फ नहीं हिलाया जाएगा उस वक्त तक जब तक हुर्फ़े कलकलात न हो। माशाल्लाह। और आगे बढ़ते हैं, मीम पर है पेश। काफ की अदायगी होती है ज़बान की जर और तालुका। माशाल्लाह। और ज़ाल की अदायगी कहाँ से होती है? ये मखरज आ चुका है ऊपर, अब देखें किस कौन बताते हैं। चले हसन भाई बताना चाहें। हसन भाई बताइए। हसन भाई, जबान का सिरा ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से अदा। जबान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से कितने हरूफ अदा होते हैं? तीन। कौन कौन से प्यारे बच्चे? सा दाल ज़ो। सा दाल ज़ो। सा दाल ज़ो। ज़ो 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 या ज़ो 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 ज़ो। माशाल्लाह जी। सा ज़ाल ज़ो। ये जवाब दिए हमारे हसन भाई ने। अच्छा, इनको क्या कहते हैं? हरूफ़े लिसविया। लिसविया सीन से? सा से। सा सा कैसे दादा? सा लिसविया। क्या करेंगे? लिसविया। लिसविया, माशाल्लाह। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। आगे बढ़ते हैं। वाव साकिन से पहले आ गया पेश। क्या बन गया? वाव मद्दा। दानियल भाई तवज्जो है। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए क्या होता है? वाव मद्दा। वाव साकिन से पहले जबर आ जाए तो? वाली। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो? वाव मद्दा। तवज्जो है। और जब यहाँ वफ करेंगे तो? दयारिस। पक्का? जी। क्यों हुआ मध्य आरिस? हुर्फ़े मद्दा के बाद आरज़ी सुकून यानी वफ़ की वजह से कोई हुर्फ़ साकिन हो तो मध्य आरिस होता है। माशाल्लाह बारकअल्लाह फीकुम। माशाल्लाह, आपने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मध्य आरिस होगा। प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है आपने अच्छे अंदाज से समझने की कोशिश की होगी। यहाँ मौजूद बच्चों ने भी अच्छे अंदाज से समझा और कोशिश की, सुनाया भी, बताया भी, कवायद भी बताए। और आपने भी अच्छे अंदाज से समझा होगा, कवायद भी हो सकता है आपने बताए होंगे क्योंकि कॉल रिकॉर्ड करवाई होंगी, अब सुनेंगे बाद में। माशाल्लाह बारकअल्लाह फीकुम। सुभानअल्लाह माशाल्लाह। प्यारे बच्चों के साथ वक्त हुआ अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, मगर उससे पहले आइए आपकी कुछ कॉल्स अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी कॉल्स ले कीजिए। नाम अफान यासिर है, मैं रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम इस्लाम पॉलिटिक्स बहुत अच्छा लगा है, लगता है। मैं आज आपको सूरतुल इंसान की तिलावत सुनाऊंगा। औजुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद। माशाल्लाह। क्या नाम बताया था हमारे प्यारे बच्चे ने? क्या नाम था? आपने सुना नहीं तवज्जो से। मेरा नाम अफान यासिर है। अफान यासिर। तो अफान यासिर माशाल्लाह आपने अच्छी कोशिश की मगर गलतियाँ होंगी। हमारे सऊद भाई ऐसे कर रहे थे थोड़ा, यानी वो भी कुछ समझ रहे थे, कह रहे थे कि कुछ गलतियाँ हुई हैं। ऐसे ही सऊद भाई जी, तो अभी गलतियाँ बता देते इनको कि कुल हुवल्लाहु अहद में क्या करेंगे? दाल में कलकला भी करना है। अल्लाहु समद, सौद भी पुर करेंगे और दाल में कलकला। और लम यलिद, इसको हमने गुन्ना नहीं करना, जल्दी में लम यलिद वलम यूलद और वलम यकुल्लाहु, लाम को खींचना भी नहीं और मोटा भी नहीं करना। लाम के ऊपर ज़बर है, खड़ी हरकत नहीं प्यारे बच्चे, और हुर्फ़े मद्दा भी नहीं। तो हम क्या करेंगे? वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद। जहाँ कलकला होता है कलकला करेंगे, और जहाँ हरकत होती है प्यारे बच्चे उनको नहीं खींचते। और जब तक अल्लाह पाक का लाम होता है और उससे पहले ज़बर और पेश आए वो पुर होता है, इसके अलावा लाम को पुर नहीं करते। मगर आपने अच्छी कोशिश की, सुनाया। अब आप कोशिश करें कल इसको अच्छा करके, दुरुस्त करके सुनाइए। माशाल्लाह बारकअल्लाह फीकुम। अल्लाह माशाल्लाह। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल जी। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ फातिमा तारिया, मीन के नवास में प्यार प्यार कर साहिब। मैं आज आपको दो आयतें सुनाऊंगी। वलिम्मियाहमुम लबारिदिम वलाकरीम। माशाल्लाह। वलिम्मियाहमुम। और हमारी फातिमा तारिया ने दो आयतें सुनाई हैं। ये पिछली आयत थी जो इनसे गलती हुई थी, इन्होंने दुरुस्त की। और फिर इसके साथ ला बारिदिन वला करीम भी सुना दी। माशाल्लाह प्यारी बच्ची, इसी तरह अच्छे अंदाज से कोशिश करती रहें। अल्लाह पाक आपको दारेन की खुशियाँ अता फरमाए। आमीन। माशाल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम फातिमा बीबी है, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आज
माशाल्लाह प्यारी बच्ची ने सूरत नास सुनाई है, माशाल्लाह अच्छी कोशिश की है, अच्छे अंदाज से सुनाया, आमीन वैयाकुम। और प्यारी बच्ची आपने कोशिश करना है कि इसमें सीन की अदायगी, हो सकता है आपने सीन की अदायगी सही की हो और हमें सुनने में ऐसा आया हो, तो कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास सीटी के साथ अदा करना है जहाँ पर भी आए। ओवरऑल माशाल्लाह आपने अच्छी कोशिश की, अच्छा सुनाया, इसी तरह सुनाते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। माशाल्लाह अल्लाह पाक आपको दारेन की खुशियाँ अता फरमाए। आमीन। सुभानअल्लाह। किस मंदिर चैनल जी। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम जना बतारिया है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जी हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु। जी अच्छा कारी साहब, ये हजरत उस्मान रज़ी होता है या रज़ी होता है? ये रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उर्दू में नहीं हम कहेंगे, हम पढ़ेंगे तो अरबी में रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ठीक है, दुआद के साथ, तो दौद पढ़ना है, जुआद नहीं पढ़ना। जी सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है, सुभानअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मैं खिच्ची वाला से सैयद जैनुल आबिदीन अर्ज कर रहा हूँ। हजरत उस्मान गनी से फरिश्ते भी हया करते हैं, हर सहाबी ये नबी जन्नती, जन्नती। उस्मान गनी जन्नती, जन्नती। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन वैया। आमीन। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है, सुभानअल्लाह। प्यारे बच्चों के साथ वक्त हुए अपने अगले मरहले की जानब बढ़ने का, उस मरहले का नाम है तवज्जो के साथ पढ़ना। जी करी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदी चल के नाजी, अब तवज्जो के साथ इन दो आयतों को एक साथ मिलकर पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ और अच्छे से पढ़ना है, माशाल्लाह। अब सुनाने का मरहला है, सऊद भाई पहली आयत को सुनाना चाहेंगे? नहीं, जुनैद शाह साहब से सुने, चले सुनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। لمجموعون الى ميقات يوم معلوم। माशाल्लाह एक एक तलफ्फुज़ के साथ अच्छे अंदाज से सैयद जुनैद शाह साहब ने सुनाया, माशाल्लाह। अब दूसरी आयत सुनाएंगे हमारे सैयद हारिस, माइक लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लमजमूउन इन्नकुम, दूसरी आयत। सुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दाल्लूनल मुकज्जिबून। दाल की अदायगी भी करनी है और गुन्ने भी पूरे करें। चले दानियाल भाई आप करें इसको, आयत को पूरा, इस आयत को, पहली वाली, दूसरी आयत को। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब सऊद भाई भी कह रहे हैं, जोश में आए हैं कि मैं भी सुनाना चाह रहा हूँ। सऊद भाई सुनाना चाह रहे हैं, सुना दे, पहले आयत सुनाए। अच्छा नजर तो आ रहा है सही पक्का? ऐसे आप थोड़ा सा ऐसे ऐसे देख रहे हैं, नजर आ रहा है ना? तो फिर
खुल के दोबारा لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ إِلَى مِيقَاتِ यहाँ से पढ़ें إِلَى مِيقَاتِ यौ मिम। अच्छा मैं आपसे पूछता हूँ कि आपको सही नज़र आ रहा है तो आप गर्दन हिलाते हैं, कहा कर जी हाँ नज़र आ रहा जी, वो क्या करना चाहिए, आवाज़ से बोलना चाहिए ना। अब दूसरा क्या समझेगा ऐसे गर्दन हिलेगी तो कि हाँ है ना है, क्या कैसा होना चाहिए? जी जी हाँ कारी साहब मुझे समझ आ रहा है, नज़र आ रहा है, जी मैं सुनाना चाहता हूँ, जी नहीं ऐसे नहीं ऐसे है, तो क्या करना चाहिए उसे बोलना चाहिए। प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन अब बढ़ते हैं हम हदर और तरतील की जानिब, जो तैयार हो जाए बड़े बच्चे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله तुम मैं
माशाल्लाह सुभानअल्लाह अल्लाह माशाल्लाह कैसे साहब आपका बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए अल्लाह पाक आपको बार बार मीठी मीठी में देने की बात आप हाजिर नसीब फरमाए आमीन आमीन पर बच्चों इसके साथ वक्त है अपने अगले सेगमेंट में जाने बढ़ने का सेगमेंट का नाम है बच्चों की महफिल Slam for kids, Slam for kids, Slam for kids. प्यारे बच्चों हम आ गए अपने सेगमेंट बच्चों की महफिल नात में दोनों टीमें तैयार हैं अपने पहले राउंड की जान पड़ने जी जी तो भाई तैयार हैं जी उबेद भाई आप भी तैयार हैं जी फन भाई आप भी तैयार हैं जी जी चले प्यारे बच्चों आइए पहला राउंड अपना शुरू करते हैं अच्छा पहले राउंड में दोनों टीमों को शेर तर्ज में सुनाना होगा क्योंकि आसान कलाम है चले आइए अपना राउंड शुरू करते हैं एक आज तसव्वुर में मदीने की गली हो और याद मोहम्मद भी मेरे दिल में बसी हो जी टीम ए काश मदीने में मुझे محفوظ صدا رکھنا شاہ بے ادب سے اور مجھ سے بھی سرزد نہ کبھی بے ادبی ہو جی آپ کا جواب درست ہے سبحان اللہ جی ٹیم اے پھر رحمت باری سے چلو سو जी टीम ए मैं आऊं मदीने में तो हो चाक गरेबा
आंखों से बरसती हुई आंसू की जड़ी हो। शेर दोबारा पढ़े। मैं आऊं मदीने। मैं नहीं है। मदीने में मैं आऊं। जब आऊं मदीने में तो हो चाक गरेबा, आंखों से बरसती आंखों से बरसती हुई आंसू की जड़ी हो। आंसू नहीं है। आंखों से बरसती हुई यह है अश्कों की झड़ी हो। कि चलिए आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। सुभानअल्लाह जी टिम्बी। काश मैं बन जा में, दोनों टीमें बराबर हो गई हैं। सुभानअल्लाह माशाअल्लाह। आइए हम अफान भाई से कलाम सुनते हैं। जी अफान भाई। ज़हे मुकद्दर हुज़ूरे हक़ से सलाम Shit.
बजर राउंड है। आप दोनों टीमें इस राउंड के लिए तैयार हैं? जी। माइक पे बोले दोनों टीमें इस राउंड के लिए तैयार हैं? जी। जी। सन भाई तैयार हैं? जी। इदा भाई तैयार हैं? जी। वेद भाई आप भी तैयार हैं? जी। फन भाई आप भी तैयार हैं? जी। जी चले आप दोनों टीमें अपनी बजर चेक कर लें। जी चले दोनों की बजर बजे है। आइए अपना राउंड शुरू करते हैं। मेरा पहला वर्ड है मायूस। जी टीम ए। ना हो मायूस दीवानों, बुलाओ बुलाए जाओ। ना हो मायूस दीवानों, सीने जर्रे झड़ कर तेरी बेजारों के ताजे सर बनते हैं सैयारों के। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। मेरा आखिरी वर्ड है सब्ज। जी टीम में बात क्या है बादे सबा, इतनी क्यों मुअत्तर है। बात क्या है बादे सबा, इतनी क्यों मुअत्तर है। सब्ज सब्ज गुंबद को चूम कर चली। प्यारे बच्चों इस राउंड में चारों के जवाब दुरुस्त दिए हैं हमारी टीम ए ने। तो प्यारे बच्चों इसके साथ मैं इस राउंड में टीम ए जीत चुकी है। सुभान अल्लाह। आइए हम उबैद भाई से कलाम से। जी उबैद भाई सल्लल्लाहु अलैहि नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि। उनका मंगता उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते।
जर्रे झड़कर तेरी पैजारों के जर्रे झड़कर तेरी पैजारों के ताज सर बनते हैं सैयारों के जर्रे झड़कर तेरी पैजारों के ताज सर बनते हैं सैयारों तेरी बेजारों के मेरे आका का वो दर है जैसे पर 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 माथे घिस जाते हैं सरदारों के जर्रे झड़कर तेरी पैजारों के ताज सर बनते हैं सैयारों के जर्रे झड़कर तेरी पैजारों के मुजरिमो चश्मे तबा चश्मे तबा सुमरा को मुजरी मो चश्मे तबा सुमरा को फूल बन जाते हैं अंगारों के फूल बन जाते हैं अंगारों के जर्रे झड़कर तेरी बेजारों के ताज सर बन
करते हैं सैयारों के जर्रे झड़ कर तेरी बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया आ गया।